नमस्कार दोस्तों। आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए सर्वासिरी की पेन बाम, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और इंस्टेंट पेन रिलीवर है। ये आपको मिलती है हमारे पास और इसका जो एमआरपी है, जो प्राइस है, वो है बिल्कुल ही कम 85 रुपीज़, और आपको ये हम लोग डिस्काउंट दे करके ही देते हैं। और जो इसके अंदर डला हुआ है, जैसे कि पुदीने के फूल, कपूर, नीलगिरी का तेल और तारपीन, बहुत चीज़ इसके अंदर जैसे जैसे डली हुई है। अगर आपको उनकी पूरी प्रॉपर वीडियो चाहिए तो मैं आपको उनकी पूरी प्रॉपर वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी, हेल्थ वेल्थ एमपीएस पर। और चैनल को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। पैकिंग देखिए कितनी ज़बरदस्त है।